जफाएं सहकर दुआएं देना आज वक्त शेख के जब ज्यादा प्यार करता है तो हासी पैदा हो जाते है और चाहते हैं कि इसको इतना सताओ कि भागे ये भागे यहां से लिहाजा उस पर मैंने लिखा कि जफाएं सहकर दुआएं देना हम शेख के में रहने वालों को कभी बदवा देना वो आशिक मुरीद नहीं है वो आशिक मुरीद नहीं जहाँ फूल हो उन कांटों को कोई बदवा नहीं देता जिन कांटों के जरिए गुजर कर फूल मिल जाए वो कांटे जो है वो उनको बदवा नहीं लेना चाहिए वो कांटे जो है मुहाफिज हैं उस फूल के वो कांटे जो है मुहाफिज हैं, हैं पासवानी करते हैं तो तो मेरे शेख साहब रव साहब का तो ने फरमाया कि अगर दूध पीना है तो भैंस की गोबर और पेशाब को भी सफाई करनी पड़ेगी अगर भैंस का दूध लेना है अगर फूलों से दोस्ती करनी है तो कांटे बर्दाश्त करने अगर अल्लाह वालों के यहाँ रहना है तो कुछ ना कुछ तो मुसीबत आएगी बलाएं आएंगी कुछ हम आएगा लिहाजा इस पर मैंने इस शेर कहा था जफाएं सहकर दुआएं देना यही था मजबूर दिल का सेवा मजबूर दिल क्यों था इससे को छोड़ भी नहीं सकते जब मोहब्बत हो जाती है तो मजबूर को छोड़ना भी मुश्किल भागना भी मुश्किल और जफाएं सहकर दुआएं देना बस यही था मजबूर दिल का सेवा और एक दो दिन का नहीं पंद्रह साल इस तरह से अख्तर में गुजारे जमाना गुजरा तुम्हारे दर पर जमाना दो तो तीन आ... दिन महीने का मुजाह नहीं था एक रात साल का पंद्रह साल इस तरह से अल्लाह ताला ने मेरी जिंदगी गुजारी और जमाना गुजरा तुम्हारे दर पर इसी तरह से का यानी ऐ शेख एक जमाना तुम्हारे साथ मेरा गुजरा और हासिदीन मुझे भगाने की कोशिश करते रहे लेकिन हम भी चीमड़ थे सख्त जान भागे नहीं अलहमदुल्ला मैंने कहा कि मैं समय सारे गुनाह मुझे ए, जितने गुनाह दुनिया में हैं उन सब से गुनाहों से बड़ा गुनाह मुझे किसी अल्लाह वाले के साथ बेवफाई मालूम होती है दुनिया में जितने भी गुनाह है सबसे बड़ा गुनाह किसी अल्लाह वाले से बेवफाई कि सारी जिंदगी तो हजरत के साथ गुजरती है अब आखिर वक्त में लोग हमें मशवरा देते कि शेख का इंतकाल होगा तो कैसे गुजारा होगा मैं ये माल्टा चूस लो का बरबी खा लो शेख की जिंदगी तक बाद में कहा क्या करोगे मैंने कहा कि मैं क्या करूंगा शेख को नहीं छोड़ूंगा ज्यादा से ज्यादा शेख के बाद मुझे फाका होगा हम फाका करेंगे बोले व नक्शा भुशानदा लेकर बैठ जाऊँगा हकीम में हूँ तो दो रुपये का तो एक निशानदा अगर बिक गया दिन घर में तो दो रुपये का चना लूंगा और तो पानी में पका के उसको नमक में चा, डाल के चना मैं भी खाऊंगा मेरे बच्चे भी खा लेंगे फिर शैतान ने कहा अच्छा और अगर कपड़ा न मिला तो मैंने कहा कि लूंगी तो पहन लूंगा नाक से घुटने तक छुपाना फर्ज है अगर कपड़े फट गए तो मैं मैं इतने ही नाथ से घुटने तक की लूँगी कर नमाज अदा करूंगा मैंने शैतान को जवाब दिया कि अगर कुत्ता न रहा तो बिगड़ टोपी की नमाज हो जाती कुत्ते के बगैर हो जाती है छुपाना कितना फर्ज बताओ नाव से घुटने तक फिर उसने कहा अच्छा चप्पल और जूते नहीं मिलेंगे मैंने कहा मुझे इसकी परवाह नहीं बाहर आने की लकड़ी की खटपटी मिलती है अगर उसने कहा अगर वो खटपटी टूट गई तो मैंने कहा मैं नंगे पैर रहूंगा वजू खाने में जाकर पैर धोकर नमाज अदा कर लूंगा फिर शैतान खागा मेरी जवाब इस वक्त देखो ये शेयर जखाएं सहकर दुआएं देना यही था मजबूर दिल का सेवा जमाना गुजरा तुम्हारे दर पर इसी तरह से दिले हजीम अब सुनिए अल्लाह ताला की तरफ से अगर जज्ब न हो तो कोई इंसान अल्लाह वाला नहीं हो सकता